السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. سورة توبة آيات نمبر 60. آج بتاريخ 12/5/2020 رمضان المبارک کے احکام و مسائل سے جڑا ہوا ایک نہایت ہی اہم اور محتم بشان مسئلہ جو زکوٰۃ سے متعلق ہے، اسی سلسلے کی ایک اہم کڑی زکوٰۃ کے مستحق کون. اس سے پہلے کے درس کے اندر یہ بات واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ وہ مال جس میں اللہ رب العالمین نے زکوٰۃ فرض کیا ہے، اسے جان لینے کے بعد ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ زکوٰۃ کی یہ ادائیگی اگر کی جائے تو کن پر، کون اس کے مستحق ہیں، کس مال میں سے نکالنی ہے. اس کی معرفت ہو چکی ہے، اس کی جانکاری حاصل ہو چکی ہے، لیکن یہ جانکاری بھی اپنی جگہ پر اہم ہے کہ کون اس کے مستحق ہیں، یہ مال کنہیں دیا جائے. آیت کریمہ جو ابھی میں نے پڑھی ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے زکوٰۃ کے انہی مستحقین کا تذکرہ کیا ہے، اور اس آیت کریمہ پر سرسری نگاہ ڈالنے کے بعد یہ بات کھل کر کے سامنے آتی ہے کہ زکوٰۃ کا معاملہ اس قدر محتم بشان ہے کہ اللہ رب العالمین نے بذات خود مستحقین زکوٰۃ کا نام لے کر کے ذکر فرمایا ہے، اور ان کا یہ معاملہ دوسروں پر نہیں چھوڑا. حاکم کی رائے، قاضی کی رائے، کسی اور کی رائے پر اللہ رب العالمین نے اس معاملے کو موقوف نہیں رکھا، بلکہ اس کی تقسیم کا معاملہ کہ کن پر زکوٰۃ کے اس اہم مال کو خرچ کیا جائے، خود ہی رب کریم نے قرآن مجید کی اس عظیم الشان آیت کریمہ میں ذکر فرما دیا ہے. اور ان لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں مرض ہے، جن کے دلوں میں بیماریاں ہیں، مال اور دولت کے حوالے سے مال کا نام آتے ہی جن کے منہ میں پانی آ جائے، اور جن کا لعاب دہن بہنے لگے، ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے کوئی راستہ کھلا نہیں چھوڑا، کیونکہ
मुसलमानों के माल के खर्च करने के तई मुनाफिकीन का रवैया बड़ा ही शर्मनाक था। अगर वो लोग खर्च करते और अच्छी मकदार में खर्च करते, पसंदीदा चीज़ों को खर्च करते, तो रियाकारी के नाम से उन्हें गम्ज़ व लम्ज़ और उन्हें नफसानी अज़ियत पहुँचाने की कोशिश करते, और अगर उनके माल के अंदर खर्च के अंदर कमी और मकदार के एतबार से वो फराखी और कुशादगी नहीं होती जो कि दीगर अवकात और हालात में उनकी तरफ से हुआ करती थी, तो यहाँ भी गम्ज़ व लम्ज़ के सिलसिले इशारे और गुफ्तगू और तबसरे हुआ करते और मुसलमानों को दुख पहुँचाने की कोशिश की जाती, जिसका तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक जगह पर करते हुए फरमाया, वो मिन हो मई अलमिज़ो का फिस सदक़ात, कुछ लोग आपको सदक़ात के बारे में भी दुख पहुँचाते हैं। फ़ैन उतो मिनहा रदो, अगर माल का ये हिस्सा उन्हें मिल जाए तो वो राज़ी हो जाते हैं। وَإِلَّمْ يُعْطَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ, اور اگر انہیں یہ چیز نہیں ملتی تو ناراض ہو جاتے ہیں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, اگر وہ راضی ہوتے ان چیزوں پر جو اللہ اور اس کے رسول نے انہیں دی ہیں, وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ, اور وہ یہ بات کہتے کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے, سيؤتين الله من فضله, اللہ ہمیں اپنا فضل دے گا, ورسوله, اور اس کے رسول بھی ہمیں دیں گے, انا الى الله راغبون, ہم تو اللہ رب العالمین کے ان رحمتوں اور فضل و کرم ہی کے چاہنے والے ہیں۔ اگر ان کا یہ موقف ہوتا تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا, یہ پسندیدہ موقف ہوتا, پر انہوں نے مال کے ملنے یا نہ ملنے پر اپنی رضامندی اور اپنی عدم رضامندی کو موقوف رکھا۔ آج بھی مسلمانوں میں ایک بڑا طبقہ اسی پر اپنی پسندیدگی اور عدم پسندیدگی اور اپنی رضا خوشی اور اپنی ناراضگی کو آج بھی اسی پر موقوف رکھتا ہے۔ صحیح موڈ میں ہے یعنی اس کے مال میں کمائی ہوئی ہے, اچھے موڈ میں ہے, خوشحال موڈ میں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کاروبار میں ترقی اسے دن دونی رات چوگنی حاصل ہو رہی ہے۔ موڈ آف ہے اور طرح طرح کے مسائل سے وہ گھرا ہوا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کاروبار میں وہ ظاہری ترقی اس کو نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو دراصل مال کے ملنے اور مال کے نہ ملنے پر اگر انسان راضی اور خوش ہے, اور اسی طریقے سے نہ ملنے پر اگر وہ ناپسندیدگی کے حالات اپنے اوپر لاتا ہے, تو یہ وہ طریقہ ہے جن کا یہاں تذکرہ کیا گیا ہے, یعنی منافقین کا۔ البتہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے والے سچے مسلمان وہ ہیں جن کا تذکرہ اس کے بعد میں کیا گیا کہ وہ ہر حال میں اللہ رب العالمین کے فضل کے خواہاں ہوتے ہیں, اس کے طلبگار ہوتے ہیں, اس کو تلاش کرنے والے ہوتے ہیں, اور جیسے بھی حالات آئیں وہ رب کریم کی کفایت پر ان کا مکمل بھروسہ ہوتا ہے۔ وقالوا حسبنا اللہ,
उनका ये दावा है, उनका ये यकीन है, उनका ये ईमान है कि अल्लाह हमारे लिए हर हाल में काफ़ी है। यह है सूरह तौबा आयत नंबर 58 और 59। आयत करीमा जो सूरह तौबा आयत नंबर 60 की मैंने पढ़ी है, ये उसके मान बाद है, इन दोनों आयात के मान बाद है कि सदक़ात के हवाले से, ज़कात के हवाले से लोगों की लालच, लोगों का तमा, ज़ाहिर सी बात है कि वो बढ़ा हुआ ही रहेगा। हर किसी के अंदर ये सिफत मौजूद होगी कि इसका हिस्सा उन्हें भी मिलना चाहिए। रब करीम ने इस आयत करीमा के नज़ूल से, जो कि इसके मान बाद है, ये तहदीद कर दी कि हर कोई इसका मुस्तहिक नहीं, बल्कि ख़ास किस्म के लोग हैं। और ये 8 किस्म के लोग हैं जिनका नाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा में ज़िक्र किया है। फरमाया इन्नमस सदक़ातु लिलफ़ुक़राई वलमसाकीनी वलआमिलीन अलैहा वलमुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम वफ़ि रिक़ाबि वलग़ारिमीन वफ़ी सबीलिल्लाह वबनि सबीलि फ़रीदतन मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। इन सदक़ात यानी ज़कात का मुस्तहिक सिर्फ और सिर्फ ये लोग हैं जिनका इस आयत करीमा में ज़िक्र है, और वो हैं फ़ुक़रा, मसाकीन, और ज़कात की इकट्ठा करने के लिए काम करने वाले, और तालीफ़ क़ल्ब के तौर पर ज़कात के माल को दिया जाना, और इसी तरीके से ग़ुलाम को आज़ाद करने, ग़ुलामों को आज़ाद करने, वलगारिमीन और कर्ज तले, कर्ज के बोझ तले दबे हुए लोग, और अल्लाह के रास्ते में और मुसाफिरीन को। फ़रीदतम मिन अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये तकसीम है जो दी गई है, जो बयान की गई है। मुसलमान आगे बढ़ें और इस तकसीम को कबूल करें, और इसी के मुताबिक ज़कात के माल को लोगों के दरमियान तकसीम करें। वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही इल्म व हिकमत वाला है, वो बखूबी जानता है कि कौन इसका मुस्तहिक है और कौन नहीं है, किसको दिया जाना चाहिए, कौन इसका हाजतमंद है और कौन नहीं है। हकीम है अपने सारे कामों के अंदर, अपनी हिकमत ही से उसने ये फ़ैसला लिया कि जो अहले हाजत हैं, समाज के अंदर पाए जाने वाले ऐसे अफराद हैं कि जिनकी हाजतें इस मद से पूरी की जा सकती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी हिकमत से ये फ़ैसला लिया कि ऐसे ही लोगों के साथ इस माल को ख़ास कर दिया। इसमें सबसे पहला नाम जो लिया गया है वो है फ़ुक़रा का नाम, इन्नमस सदक़ातु लिलफ़ुक़रा। और लाम यहाँ जो है ये लाम तमलीक है, लिलफ़ुक़रा यानी फ़कीरों का हक है, लाम तमलीक। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें सदक़ात का, ज़कात का उन्हें मालिक बनाया है, फ़ुक़रा और मसाकीन। और फ़ुक़रा ही के ऊपर अत्फ है मिस्कीन भी, और काम करने वाले भी, और तालिफ़ कौल क़ल्ब के तौर पर दिए जाने वाले लोग भी। ये चारों को इसी पर, इन तीनों को इसी पर अत्फ किया गया है, यानी लाम तमलीक इन चार पर दाखिल है, लिलफ़ुक़रा वलमसाकीन वलआमिलीन अलैहा वलमुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम। ये चार किस्म के लोग हैं जिन पर लाम तमलीक दाखिल है, यानी इन्हें ये माल मिल्कियत के तौर पर दिया जा रहा है, मिल्कियत के तौर पर दिया जा रहा है, ये इस माल के मालिक हैं। आगे ये जिक्र है वफिर रिकाब, यहाँ चेंज हो गया सियाक,
حرف جار ابھی تک لام کی شکل میں تھا للفقراء انما صدقات للفقراء آگے حرف جار فی کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے ذکر کیا اور فی ہم سب بخوبی جانتے ہیں یہ ظرف کے لیے ہے برتن وعاء جس میں چیزوں کو اکٹھی کی جائے اور پھر رقاب کے بعد بھی تین لوگوں کو ذکر کیا گیا ہے قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے لوگ اور فی سبیل اللہ اور ابن السبیل مسافر یعنی یہ چار قسم کے لوگ وہ ہیں جن پر حرف جار فی داخل کیا گیا ہے یعنی ظرف اور وعاء کے طور پر انہیں زکوٰۃ دیا جائے یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ ان میں سے جو مستحق ہوں ان میں سے جو مستحق ہوں انہیں اس میں سے اتنا حصہ دیا جائے کہ جس سے یہ اپنی ضرورتوں کو پوری کر سکیں ایسا نہیں ہے جیسا کہ پہلے قسم کے لوگوں کو یہاں ذکر کیا گیا بلکہ یہاں یہ داخل کر کے یہ بتایا گیا کہ یہ لوگ زکوٰۃ کے مستحق ہیں جن کے اوپر بھی یہ وصف آتا ہے تو ان کے اوپر زکوٰۃ کا مال صرف کیا جائے انہیں زکوٰۃ دی جائے تاکہ اپنی ضرورتوں اور اپنی حاجتوں کو یہ پوری کر سکیں اس راستے سے ضروری نہیں ہے کہ وہ غریب لوگ ہوں ضروری نہیں ہے کہ وہ غریب لوگ ہوں وہ مالدار لوگ بھی ہو سکتے ہیں پر وہ کچھ ایسی سچویشن میں ہیں کہ وہ حاجت اس راستے سے ان کی پوری کی جا سکتی ہے تو اس بنیاد پر لام کے بجائے فی داخل کیا گیا کہ بقدر حاجت انہیں وہ چیز دے دی جائے کہ جس سے ان کی وہ حاجت پوری ہو جائے تو اس لیے فی داخل کر کے برتن کے طور پر کہ برتن میں سے اتنا لے کر کے ان کی حاجت پوری کر دی جائے کہ جس سے ان کا کام چل جائے مثال کے طور پر مسافر ہے مسافر کو اپنے اس سفر میں جو منقطع ہو چکا ہے کتنا دیا جائے جس سے کہ وہ پہنچ سکے اپنے مطلوبہ مقام تک تو اس بنیاد پر یہاں حرف جار کو چینج کر دیا گیا کیونکہ یہاں تملیک مقصود نہیں ہے کہ جس سے وہ سال بھر چھ مہینے یا اس طرح سے طویل مدتی کے لیے انہیں ان کی حاجات کو دفع کرنے کے لیے زکوٰۃ کے مال کو دیا جائے بلکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اوپر حالات اور اوصاف کچھ ایسے طاری ہوئے ہیں کہ وہ حاجات اور اوصاف وہ ممکن ہے وقتی ہوں اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ دور ہو جائیں تو آئیے ذرا دیکھیں ان آٹھ اقسام کو جو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں ذکر کیا ہے یہ کون لوگ ہیں اور انہیں زکوٰۃ کتنی دی جانی چاہیے فقراء یہ سب سے پہلے نمبر پہ ہیں فقراء جمع ہے فقیر کی فقیر کی جمع ہے فقراء کسے کہتے ہیں فقیر فقیر کون ہے اہل علم کہتے ہیں من لہ ادنا شیء من المال جس کے پاس بہت معمولی مال ہو بہت معمولی مال ہو لیکن یہ مال اس کی حاجتوں کو پوری کرنے کے لیے کافی نہیں ہے اس کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے کافی نہیں ہے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ فقیر اس کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو من لا یجد شیئا کہ جو اپنی حاجتوں کو پوری کرنے کے لیے اپنے پاس کچھ بھی نہ پا رہا ہو اس کو فقیر کہتے ہیں
या पा रहा है लेकिन अपनी आधी अधूरी हाजतों को पूरी कर सकता है, अपनी आधी अधूरी मुकम्मल हाजत उसकी उससे पूरी नहीं हो सकती। तो जिसके पास कुछ भी ना हो वो फकीर है, जिसके पास कुछ हो मगर वो आधी ज़रूरत से कम मकदार में अपनी हाजतों को पूरी कर सकता हो तो फ़कीर है। और मिस्कीन वो जिसके पास अपनी ज़रूरत को पूरी करने के लिए कुछ हिस्सा हो, अपनी ज़रूरतों को पूरी करने के लिए कुछ हो मगर मुकम्मल ना हो, और दोनों के दरमियान फ़र्क करने के लिए कि जिसके पास आधी या आधी से ज़ायद हाजतों को पूरी करने के लिए कुछ मौजूद हो तो मिस्कीन है। जिसकी आधी ज़रूरतें पूरी हो जा रही हों या आधी से ज़ायद ज़रूरतें पूरी हो जा रही हों मगर मुकम्मल नहीं हो रही हैं तो मिस्कीन है। और फ़कीर कौन है? जिसके पास कुछ भी नहीं है या कुछ है पर आधी ज़रूरत तक वो अपनी हाजतें पूरी नहीं कर पा रहा है, आधी ज़रूरत से कम तक वो अपनी ज़रूरतों को पूरी कर पा रहा है उसके ज़रिए से। तो ये दोनों के दरमियान फ़र्क है। इसका मतलब ये हुआ कि फ़कीर के अंदर ये शदीद है, फ़कीर का मामला हाजत के एतबार से ये ज़्यादा ख़तरनाक है और मिस्कीन उससे हल्का है, मिस्कीन उससे हल्का है। ये तो जब ये मफहूम होगा जब दोनों ही औसाफ एक साथ ज़िक्र किए जाएँ, फ़कीर को भी ज़िक्र किया जाए मिस्कीन को भी ज़िक्र किया जाए। लेकिन अगर दोनों को अलग अलग ज़िक्र किया जाए यानी अकेले सिर्फ फ़करा का ज़िक्र हो या अकेले मसाकीन का ज़िक्र हो तो दोनों ही मफहूम उसके अंदर दाखिल हो जाते हैं, दोनों मफहूम जो भी ज़िक्र किया गया। जिसके पास कुछ भी ना हो उसे भी मिस्कीन कहेंगे, उसे भी फ़कीर कहेंगे, या जिसके पास कुछ हो पर आधी ज़रूरत तक वो अपनी पूरी ना कर पा रहा हो, या उसके पास इतना हो कि आधी से ज़ायद अपनी ज़रूरतों को पूरी कर ले जा रहा हो पर मुकम्मल ना कर पा रहा हो, उसे मिस्कीन भी कहेंगे फ़कीर भी कहेंगे। ये कब होगा? जब दोनों कलमे अलग अलग मज़कूर हों, सिर्फ़ फ़कीर का ज़िक्र हो जिसे वो अम्मसाइला फला तना, वहाँ फ़कीर का ज़िक्र है। तो अब वो जो साइल का ज़िक्र है तो अब उसके अंदर फ़कीर का जो वस्फ है वो भी उसमें दाखिल हो जाएगा। तो अब उस साइल को क्या कहेंगे? अगर उसके पास कुछ भी नहीं है तब भी वो साइल है, या कुछ है आधी अधूरे से कम है तब भी वो साइल है, आधी से ज़ायद है तब भी वो साइल है। ऐसे ही फ़कीर का भी मामला है। للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم للفقراء, तो वहाँ साइल का ज़िक्र नहीं है तो उनको भी फ़कीर कहेंगे जिनके पास कुछ भी नहीं है, जिनके पास आधी से कम है, जिनके पास आधी से ज़ायद है मगर अब भी उनके हाजात ऐसे हैं जो पूरे नहीं हो रहे हैं, तो इन सब को फ़कीर कहा जाएगा। ये सारी हालतें इस कलमे के अंदर दाखिल होंगी। तो जब दोनों कलमे एक साथ हों तो उनका मफहूम अलग अलग होगा, और जब अकेले अकेले
उनका इस्तेमाल हुआ हो तो दोनों ही मफहूम उसके अंदर दाखिल और शामिल होंगे। फकीर या मिस्कीन को कितना दिया जाए, कितना उनको दिया जाना चाहिए माल, यानी कितना दें तो उनकी हाजत और ज़रूरत पूरी हो सकती है, या उतना दिया जाना मशरू है। फ़कीर और मिस्कीन को कितना दिया जाना चाहिए? क्या इन सारे अक्साम जिनका ज़िक्र आया हुआ है, आठ, आदमी ज़कात जब तकसीम करे तो हर एक के दरमियान उसे तकसीम करे, या उनमें से किसी एक को देने पर इक्तफा कर सकता है, किसी एक को दे दे और बाकी को ना दे? हालात के एतबार से अगर हालात ऐसे हैं कि हर एक को दिया जाना चाहिए तो दे सकते हैं, अगर हालात ऐसे हैं कि उनमें से कोई एक इस हालत में है कि सिर्फ उसे ही दिया जाना चाहिए ताकि उस भंवर से उसको निकाला जा सके। वैसे अमूमी तौर पर अगर हमारे और आपके सामने फ़कीर और मिस्कीन हो और ज़कात का माल हो तो फ़कीर और मिस्कीन को कितना दिया जाए ज़कात का माल, ज़कात का माल फ़कीर और मिस्कीन को कितना दिया जाए? दो तरह की बातें आई हैं, दो तरह की बातें ज़िक्र की जाती हैं। एक ये कि इतना दिया जाए कि उनके साल भर के वाजिबी अखराजात पूरे हो सकें, कितने साल भर के वाजिबी अखराजात पूरे हो सकें, और दूसरा कौल ये है कि उन्हें इतना दिया जाए कि फिर उन्हें दस्ते सवाल दराज करने की ज़रूरत पेश ना आ सके, वो लोगों से बेनियाज हो सके पूरे तौर पर, उन्हें इतना दिया जाए कि वो पूरे तौर पर लोगों से बेनियाज हो सके। ये दोनों तरह की बातें जिक्र की गई हैं। दोनों की दलीलें हैं, आइए ज़रा देखें इन दलीलों को। एक दलील है सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत, सही बुखारी में 7192 हदीस नंबर और सही मुस्लिम में 2904 नंबर और सही मुस्लिम में 1757 नंबर। ये रिवायत है हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से, हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रिवायत है। वो फरमाते हैं कानत अमवाल बनी नज़ीर मिम्मा अफा अल्लाह अला रसूलिही, कानत अमवाल बनी नज़ीर मिम्मा अफा अल्लाह अला रसूलिही, कि बनो नज़ीर का माल, बनो नज़ीर का माल ये उन अमवाल में से है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल को अता किया। इसे यहूदी तीन ग्रुप मदीने के अंदर थे, उनमें से एक बनो नज़ीर थे, तो इनके इनको जिला वतन करने के बाद जो अमवाल मुसलमानों के हाथ लगे
तो उसी के हवाले से यहाँ ज़िक्र किया जा रहा है कि जो माल दौलत मुसलमानों को मिला, तो इस माल दौलत की नौईयत क्या थी, लड़ाई के बग़ैर ये माल दौलत मुसलमानों को हाथ आई और इसी को माल फ़ै कहा जाता है। अगर मुसलमान और कुफार के दरमियान लड़ाई के बाद कुछ माल दौलत हाथ आए तो उसे माल गनीमत कहा जाता है। तो उसी की तरफ इशारा है, मिम्मा अफा अल्लाहु अला रसूल ही, ये वो माल फ़ै है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। मिम्मा लम यूजिफ अलैहिल मुस्लिमून बिखैल वला रिकाब, ये उन जंगों में से है कि जिसमें मुसलमानों का घोड़े और सवारियां नहीं दौड़ी, यानी लड़ाई की नौबत नहीं आई। फ़कानत लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खासा, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास थी, यानी बकिया दीगर सहाबा को इसमें से नहीं दी गई, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास हुआ। فكان ينفق على اهله نفقه سنه فكان ينفق على اهله نفقه سنه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی مال فے میں سے اپنے گھر والوں پر یعنی اپنے اہل و عیال پر اپنی بیوی بچوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال کے اخراجات عطا کرتے اسی میں سے ایک سال کے اخراجات उन्हें दे देते इस मालफे में से। वमा बकिया, और इसके बाद जो चीज़ बच जाती, ये जालू हो फिल कुराए वसलाह, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे मसलहते आम्मा के तौर पर मुसलमानों के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत महसूस करते, ख़ास तौर से असलहे वग़ैरह और इस तरह की ज़रूरी चीज़ें, उसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमा देते हैं। ये रिवायत से बुखारी और मुस्लिम की है, जैसा कि मैंने जिक्र किया। उद्दतन फी सबीलिल्लाह, ये जंग की तैयारी के तौर पर। तो इससे मालूम हुआ कि इंसान की हाजत दूर होती है अगर एक साल के अखराजात उसे दे दिए जाए, हाजत उसकी दफा हो जाती है, उसकी हाजत पूरी हो जाती है। यानी एक साल तक की अगर ज़रूरी अखराजात, वाजिबी अखराजात, जो बुनियादी अखराजात इंसान के हैं, अगर एक साल तक के उसे दे दिए जाएं, तो न फ़कीर होगा न ही मिस्कीन होगा, वो बेनियाज हो चुका है। अब उसे किसी चीज़ की कोई ज़रूरत लोगों से नहीं है। इस रिवायत से अहले इल्म ने इस्तदलाल किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने घर वालों को एक साल के लिए ज़रूरी अखराजात का बंदोबस्त कर देना इस बात की दलील है कि अब वो बेनियाज हो चुके हैं। और यही सिस्टम खुलफाए राशिदीन, ख़ास तौर से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जारी रखा एक साल का। और इसके पीछे वजह क्या है, क्योंकि ज़कात का जो मामला है वो सालाना है, साल में एक बार ज़कात निकालनी ही निकालनी है। मुसलमान साल में एक बार क्या करते हैं, ज़कात हर हाल में निकालते ही हैं। तो एक साल तक जब आपने बंदोबस्त कर दिया, तो बीच में उन्हें किसी चीज़ की हाजत और ज़रूरत बाकी नहीं रही। और जब हाजत और ज़रूरत के आने का वक्त होगा, तो फिर ज़कात निकालने का भी वक्त हो जाएगा, और फिर एक साल के लिए उन्हें उनकी अहम ज़रूरियात पूरी करने के लिए ज़कात का उतना हिस्सा दे दिया जाएगा। इस तौर पर वो लोग भी गनी और बेनियाज हो सकते हैं। ये है वो राय जिसके अंदर ये जिक्र ये बताया गया है कि एक साल तक की किफ़ायत करने वाली मकदार ज़कात में से ऐसे मिस्कीन को, ऐसे फ़कीर को दे देनी चाहिए। अगर उनके पास ख़ुद की कमाई का, मिसाल के तौर पर 5,000 रुपये महीना आता है, ख़ुद की कमाई का 5,000 रुपये
आता है, वो ठेले चलाता है, वो रिक्शे चलाता है, वो कुछ करता है किसी भी तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए, या मजदूरी करता है मुख्तलिफ तरह की। और वाजिबी जो अखराजात हैं उसके माहाना 10,000 रुपये आ रहे हैं, इसमें घर का किराया, लाइट बिल, पानी बिल और इसी तरह से खाने और पीने, कपड़े, ये जो ज़रूरी चीज़ें हैं जिसके बग़ैर इंसान की ज़िंदगी अधूरी है। तो इन अखराजात को अगर देखा जाए तो उसके माहाना अखराजात 10,000 जाते हैं और इनकम कितना है उसके पास, 5,000, 5,000 इनकम है। तो ऐसा शख्स गनी तो नहीं है, मोहताज है। अब उसे आप फ़कीर का नाम दें या मिस्कीन का नाम दें, अगर आधा या आधा से ज़ायद जिसके पास मैसर हो वो मिस्कीन है, और आधे से कम या कुछ ना हो तो फ़कीर है। तो ऐसा शख्स जो कि मिस्कीन है और उसकी पूरी हाजत अपने ख़ुद की मेहनत से नहीं जमा हो पा रही है, तो ज़कात के माल से जो हाजत बाकी है वो उसे पूरी कर दी जाए, उसकी जो वाजिबी हाजत हैं पूरी नहीं हो पाती हैं उन्हें पूरी कर दी जाए। किस चीज़ से? ज़कात के माल से। तो उतना दे दिया जाए कि जिससे उनके वाजिबी हाजत पूरी हो जाएं, ये ज़कात के माल से दिए जाने वाले नफ़कात हैं और उसके अखराजात हैं। और ऐसे ही कि एक शख्स आधे से कम की सलाहियत अपने अंदर रखता है, आधी भी नहीं रखता, आधे से कम की है, बड़ी कोशिश करने के बाद भी वो 10,000 के अखराजात में से वो 3,000 रुपये इकट्ठा कर पाता है, तो ज़ाहिर सी बात है कि उसे हर महीने 7,000 रुपये के मकदार में उसके ऊपर अखराजात ज़ायद आ रहे हैं जो ज़कात के माल ही से पूरे की जा सकते हैं। और साल भर के अखराजात अगर इस ज़ायद को देखा जाए तो कितने हो जाएंगे, 12×7=84,000। यानी अगर उस शख्स को 84,000 रुपये दे दिए जाएँ तो साल भर के अखराजात उसके पूरे हो सकते हैं, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों के अखराजात को साल भर के अखराजात एक ही बार उन्हें दे दिया करते थे। तो ये वो तरीक़ा है जो अहले इल्म ने इख्तियार किया है फ़ुकरा और मसाकीन के तहत। कुछ अहले इल्म का ख़्याल ये है कि सिर्फ साल के साथ उनको महदूद करके न दिया जाए, बल्कि उन्हें इतना दिया जाए कि वो पूरे तौर पर मुस्तगनी हो सके, मोहताजगी वाली ये सिफत उनके ऊपर से दूर हो सके, यानी वो कुछ करने धरने के लायक हो सके। मिसाल के तौर पर अगर वो शख्स दुकानदार है पर उसकी दुकान में ऐसी चीज़ें हैं नहीं कि जिससे वो दुकान को चलाते हुए अपने घर के वाजिबी अखराजात को पूरी कर सके, तो इतना उसके दुकान में दे दिया जाए कि जिससे उसके अखराजात, उसके वाजिबी अखराजात उससे पूरे हो जाया करें। एक शख्स टेलर मास्टर है, वो कमाई तो कर सकता है पर उसके पास मशीनें ही नहीं हैं, कि उनके ज़रिए से वो औजार ही नहीं है कि जिसे वो ले करके और मेहनत और मशक्क़त करके अपनी ज़रूरतों को, वाजिबी ज़रूरतों को पूरी कर सकता है। तो उसे वो सब चीज़ें दे दी जाएं ज़कात के माल से ख़रीद करके। ऐसे ही बहुत सारे फ़नकार, बहुत सारे असहाब पेशा, मुख्तलिफ तरह के पेशों वाले, उन्हें ऐसी बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत पेश आती है कि अगर वो चीज़ें उन्हें फ़राहम कर दी जाएँ तो मुस्तकिल तौर पर वो मुस्तगनी हो सकते हैं। इस तरह की बातें भी बाज़ अहले इल्म ने कही हैं। और इसके लिए उन्होंने जो दलील ज़िक्र की है, ये दलील सही मुस्लिम की रिवायत है, हदीस नंबर 1044।
कबीसा इब्न बुखारिक अल हिलाली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए आपसे मदद तलब करने के लिए एक मसले के तहत जो उन्होंने अपने ऊपर बोझ उठा लिया था, तो उस मुनासबत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, या कबीसा इन्नल मसअलता ला तहिल्लु इल्ला लि अहदि थलाथ। सवाल करना ये सिर्फ तीन में से किसी एक शख्स के लिए जायज़ और हलाल हो सकता है। और फिर उनमें से एक का तज़किरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हुए फरमाते हैं, मिनहुम रजुलन असाबत हु जायहतुन इजताहत मालहु फहलत लहुल मसअला हत्ता युसीबा क़िवाम मिन आइश। कि एक ऐसा शख्स की आफत, एक ऐसी आफत आई कि जिसने इसके माल व दौलत को तबाह बर्बाद करके रख दिया और ये आदमी रोड पे आ गया, यानी कुछ नहीं उसके पास बाकी रहा। फहलत लहुल मसअला, तो उसके लिए सवाल करना जायज़ और हलाल है। हत्ता युसीबा क़िवाम मिन आइश, हत्ता युसीबा क़िवाम मिन आइश औ सिदाद मिन आइश। युसीबा क़िवाम मिन आइश क्या मतलब है? हत्ता युसीबा क़िवाम मिन आइश, यहाँ तक कि उसे हासिल हो जाए उतना माल कि जिससे अपनी रोज़ी रोटी को कायम कर सकता हो, रोज़ी रोटी के मसले को कायम कर सकता हो, अपनी ज़िंदगी को कायम कर सकता हो। तो ज़िंदगी को कायम करने की शक्ल क्या होगी? हर वो चीज़ जिस पर ज़िंदगी का के क़याम का दारोमदार है वो उसे हासिल हो जाए। हत्ता युसीबा, यहाँ तक कि वो हासिल कर ले, क़िवामम मिन आइश, ज़िंदगी को कायम करने वाली चीज़ें, ज़िंदगी को कायम करने वाली चीज़ें। वो क्या चीज़ें हैं जो ज़िंदगी को कायम करने वाली हैं? खाना है, पानी है और कपड़े हैं, रिहाइश है, ज़रूरी बीमार है तो उसका वाजिबी इलाज है, पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनकी वाजिबी फीसें हैं। तो ज़िंदगी को कायम करने वाली चीज़ें यहाँ तक कि वो हासिल कर ले, तो जब तक ये चीज़ें हासिल नहीं होती, माना क्या हुआ? हलाल है उसके लिए। क्या चीज़ हलाल है? सवाल, तो किस चीज़ का सवाल? ज़कात। यानी वो मांग सकता है, ले सकता है वो चीज़ कि जिस पर उसकी ज़िंदगी कायम, जिसके साथ वो अपनी ज़िंदगी को कायम। हत्ता युसीब क़िवाम मिन आइश ऐ मा यकूम बी आइशिही औ मा युकीम अल इंसान मिन अल क़ुत क़िवाम। तो इस रिवायत के अंदर दर्जा बंदी नहीं की गई साल, छः महीने, दो महीने, एक महीने के साथ, बल्कि मुतलक तौर पर यह ज़िक्र किया गया कि इंसान अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को अगर हासिल कर ले तो कर लेने के बाद उसके लिए ज़कात का माल या सवाल करना उसके लिए हलाल और जायज़ नहीं रह जाता। तो तब तक उसको ज़कात दिया जा सकता है जब तक कि इंसान इस दर्जे में न पहुंच जाए कि वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को हासिल कर चुका है। तो इसमें एक साल की क़ैद का कहीं ज़िक्र नहीं है, मुतलक तौर पर इसे ज़िक्र किया गया है, इसलिए जो मुतलक हो उसे मुक़य्यद न किया जाए। ये एक राय है। ये दोनों तरह की बातें ज़िक्र की गई हैं, दोनों में कुछ फ़र्क है। पहले में साल की क़ैद के साथ, क्योंकि ज़कात का दौरानिया साल में होता ही होता है, और दूसरे के अंदर साल की क़ैद के बग़ैर है, उसे
उसकी किफ़ायत की सिफत तक पहुंचाने वाली चीज़ें अगर हासिल हो जाती हैं कि जिससे वो मुस्तगनी हो सकता है, तो उस शख्स को उतनी रकम या उतनी चीज़ें ज़कात के माल में से दी जानी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया की इजाज़त अता फरमाई कि ऐसे शख्स को दिया जा सकता है। अला कुल्ली हाल, दोनों के अंदर कुव्वत है, दोनों दलीलों के अंदर कुव्वत है, और दोनों का अलग अलग मकाम भी है। वो शख्स जिसके यहाँ के हालात ऐसे हैं कि अगर आप ज़्यादा दे भी दें, एक साल के नफ़के से ज़्यादा, तो ऐसा नहीं है कि वो कारोबारी इंसान है या पेशावर इंसान है, कुछ फनकारियाँ उसके पास हैं या कोई और हुनरमंदी उसके पास है कि इस ज़कात के इस मद के ज़रिए से वो अपनी रफ्तार ज़िंदगी को क़ुव्वत के साथ आगे बढ़ा सके। तो अगर इस तरह के अफराद हैं फ़करा और मसाकीन में, तो उन्हें साल के पाबंदी के साथ उन्हें ज़कात दी जानी चाहिए ताकि वो साल इस्तिग़नाइयत के साथ अपनी हाजत को पूरी कर सकें बग़ैर किसी की तरफ अपना हाथ बढ़ाए हुए। लेकिन अगर उनमें ऐसा लगता है कि कुछ अहले फ़न लोग भी हैं, उनके पास कुछ हुनर हैं, कुछ गुण हैं, कुछ तौर तरीक़े हैं, कुछ सलीका मंदियाँ हैं, कि अगर उनकी ज़कात के माल से थोड़ी बहुत बैकिंग अगर हो जाए, तो न सिर्फ वो अपने लिए किफ़ायत का ज़रिया और सबब बन जाएंगे मुस्तकिल तौर पर, बल्कि बहुत सारे लोगों के लिए भी वो ज़रिया और सबब बन सकते हैं। तो इस रिवायत के ज़रिए से पता चलता है कि अगर इस सिन्फ से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद पाए जाते हों समाज के अंदर और वो फ़करा मसाकीन के बीच में हों, तो उन्हें वहाँ से निकाला जा सकता है और उनकी हौसला मंदी की जा सकती है ज़कात के माल से, ताकि वो अपने पैरों पर खड़े हो सकें, और वो भी दरमियानी दर्जे से, ताकि दीगर फ़करा और मसाकीन जो समाज के अंदर पाए जाते हैं वो मुतलक तौर पर महरूम न रह सकें। ये मसला फ़करा और मसाकीन के हवाले से ज़िक्र हुआ। والعاملين عليها, तीसरा जो नाम है यहाँ पे, वो काम करने वाले। काम करने वाले से यहाँ मुराद है हुकूमत की तरफ से मुतय्यन वो अफराद जो ज़कात की वसूलियाबी के लिए मुख्तलिफ जगहों का दौरा करें, ज़कात को वसूल करने के लिए मुख्तलिफ जगहों का सफ़र करें, मुख्तलिफ जगहों की तरफ कस्त करें। तो जो भी उन्हें ज़िम्मेदारियां दी जाती हैं हुकूमत की तरफ से, वो उसे पूरी करने के लिए हर वक्त अपने आप को तैयार रखें। तो जाहिर सी बात है कि अगर इंसान अपने आप को हुकूमत के किसी काम और किसी ज़रूरत के अंदर मशगूल किए हुए है, तो उसकी ज़रूरियाती ज़िंदगी का क्या होगा, वो कैसे पूरी होंगी। अगर उसने अपने आप को और अपने औकात को हुकूमत के कामों को पूरी करने के लिए लगा रखा है, तो उसकी ज़रूरियात भी हुकूमत की तरफ से पूरी की जानी चाहिए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह इजाज़त दिया कि वल आमिलीन अलैहा, कि इस ताल्लुक़ से काम करने वाले जो लोग हुकूमतों की तरफ से मुतय्यन हैं, हुकूमत को चाहिए कि बैतुल माल से ऐसे लोगों को वजीफ़ा दे कि उसके ज़रिए से उनकी ज़रूरतें पूरी हो सकें।